Hello and welcome back to this channel. Dear students, let us start preparation for NSEM exam. I'm talking about the subject control systems. Actually, we'll be preparing unit number 3 to unit number 6. There are so many tough calculations like root locus, like Nyquist plot, like Bode plot and so on. So without wasting the time, let us start the today's topic. So today's topic is Hurwitz stability criteria. It is unit number 3 from the subject control systems. First, we will discuss the concept of stability. As far as this unit is concerned, again, more stress is there on numericals, but few theory part can be expected. So if the theory question is asked on this topic, like concept of stability, then question can be what are different types of stability, or define the stability and what are its different types. As we have studied in the subject signals and systems, recall the term we have studied, this notation, that is BIBO stable, that is bounded input, bounded output stability. So remember this word, bounded means finite. So if you have some system and if you apply a finite input, you should get a finite output. That is the stable system. Now, as far as the stability is concerned, there are four types of stability. One is a stable system, second unstable system, third marginally stable system, fourth conditionally stable system. What is this? जैसे हम लोगों को पता है कि control system में notations थोड़े अलग है. Input is denoted by ROPT. ROPT is called reference input. और जो output आता है control system में, it is called controlled output, denoted by COPT. Suppose I am applying finite input. अब देखो, कोई भी system है, उसका stability check कर रहे हैं, तो हमें finite input apply करना है, और output check करना है. अगर finite input apply करने के बाद, output भी finite आ रहा है, system is stable. अगर finite input apply किया, और output infinity आ रहा है, system becomes unstable, and so on. तो एक ROPT consider किया है, which is finite, which I have shown in this diagram. ऐसे एक system को apply किया है. If you are getting output like this, मतलब एक finite output आ रहा है, एक range में output आ रहा है, then it is called a stable system. Simple trick याद रखना है, finite input दिया और finite output आ गया, उसको stable system बोलते हैं. फिर ये graph ऐसे क्यों बनाया है? If the input is absent, अगर आपने पास stable system है और input absent है, then the output goes on reducing and as time t tends to infinity, मतलब time जैसे-जैसे बढ़ता है towards infinity, the output tends to zero, output tries to raise to zero. This is the characteristics of stable system. Second is unstable system. जैसे मैंने बताया, आपने finite input apply किया है और infinity output आ रहा है, उसको बोलते हैं unstable system. जैसे देखो, same input apply किया है किसी system को और output में इस type का graph आ रहा है, मतलब output goes on increasing without any limit till infinity. Such a system is called unstable system. Third, marginally stable system. Marginally stable का क्या मतलब है? Same input हम लोगों ने apply किया और जो output आ रहा है, which goes on, which keeps on oscillating, मतलब output ऐसे oscillating type wave generate हो रहा है, and this output remains constant as far as amplitude and frequency is concerned. मतलब marginally stable system का क्या मतलब है? अपने finite input दिया और output में इस type का graph आ रहा है जो जिसका amplitude constant है और frequency भी constant है, मतलब output keeps on oscillating within a certain range. ये जो range है, इसको bounds भी बोलते हैं. So output keeps on oscillating between upper bound and lower bound. Such a system is called marginally stable system. Now the last type is conditionally stable system. What's the meaning of conditionally stable system? Suppose एक example consider करते हैं, एक surface है अपने पास, let us say we have some table and some object is kept on the table. ये एक table है और इसके ऊपर हमने एक object रखा है. Like this is the object. अगर आपको इस object का motion करना है, you need to apply the force. Suppose मैंने यहाँ पे एक force apply किया, this is the object. यहाँ पे एक force apply किया. अगर force sufficient नहीं है, तो object का motion नहीं होगा, object will remain as it is. You need to apply a sufficient force, then only motion of object takes place.
This particular force after which the motion of object takes place is called critical force, that is F critical. So this is the critical force. तो इसमें स्टेबिलिटी का क्या कंसर्न है, ऐसे याद रखेंगे. इन केस ऑफ एप्लीकेशन ऑफ अ फोर्स, अगर किसी सिस्टम को हम लोगों को फोर्स अप्लाई करना पड़ता है, उस केस में कंडीशनल स्टेबिलिटी का क्या मतलब है, इफ अप्लाइड फोर्स इज लेस देन क्रिटिकल वैल्यू. क्रिटिकल वैल्यू मतलब मैंने अभी कंसेप्ट एक्सप्लेन किया कि कोई एक ऑब्जेक्ट है वो टेबल पे रखा है, उसको हमें पुश करना है, तो एक पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ फोर्स इज रिक्वायर्ड. अगर वो फोर्स कम है उस अमाउंट से, सो इफ एफ अप्लाइड फोर्स इज लेस देन द क्रिटिकल फोर्स, देन सिस्टम इज सेड टू बी कंडीशनली स्टेबल. मतलब एक कंडीशन हो गया कि कम से कम एफ क्रिटिकल उतना वैल्यू चाहिए. अगर उतना या उससे ज्यादा फोर्स अप्लाई करेंगे, सो मोशन ऑफ ऑब्जेक्ट टेक्स प्लेस, देन इन दैट केस द ऑब्जेक्ट और दैट पर्टिकुलर सिस्टम इज सेड टू बी कंडीशनली अनस्टेबल. सो दीज आर द टाइप्स ऑफ स्टेबिलिटी. अब हमें क्या करना है, इन दिस पर्टिकुलर चैप्टर विल बी सॉल्विंग न्यूमरिकल्स टू चेक द स्टेबिलिटी एंड टू डू द रिलेटेड कैलकुलेशंस. नेक्स्ट पार्ट इज स्टेबिलिटी फ्रॉम पोल जीरो प्लॉट और फ्रॉम द कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन. देखो, इससे पहले हमने इस टाइप के डायग्राम लर्न किए हैं इन सेकंड यूनिट. वी नो द मीनिंग ऑफ यूजुअल नोटेशंस. आर ऑफ एस इज इनपुट, सी ऑफ एस इज आउटपुट. एस नोटेशन यूज करते हैं, मतलब वी आर सपोज टू डू द कैलकुलेशंस विथ रिस्पेक्ट टू लाप्लास डोमेन, लाप्लास ट्रांसफॉर्मेशन. जी ऑफ एस को बोलते हैं फॉरवर्ड ब्लॉक. एच ऑफ एस इज द फीडबैक पाथ ब्लॉक. नाउ इफ यू सॉल्व दिस टर्म्स, आई मीन सॉल्व दिस ब्लॉक डायग्राम, एंड इफ यू get the equation like this, 1 plus g of s into h of s, or if you obtain from this block diagram, if you obtain this type of equation and if you equate to 0, matlab ek block diagram hai usse ye equation tayar karoge, 1 plus g of s into h of s is equals to 0, this equation is called characteristic equation of the given diagram. इसको बोलते हैं कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन. अब एज फार एज द पोल्स आर कंसर्न, उससे पहले हमने वी हैव स्टडीड द कंसेप्ट ऑफ पोल्स एंड जीरोस इन अर्लियर यूनिट. मेक द थिंग सिंपल. कोई भी इक्वेशन है अपने पास, एक न्यूमरेटर टर्म है, एक डिनोमिनेटर टर्म है. न्यूमरेटर के रूट्स जो होते हैं उसको जीरोस बोलते हैं, डिनोमिनेटर के जो रूट्स होते हैं उसको बोलते हैं पोल्स. सो मेक द थिंग सिंपल. दो सिंपल रूल्स याद रखने आपको. If closed loop poles का मतलब इस टाइप के डायग्राम में closed loop poles are at LHP. What's this LHP? जैसे देखो, हम लोग को लाप्लास ट्रांसफॉर्म यूज करना है. लाप्लास में इस एक्सिस पे लिखते हैं रियल पार्ट ऑफ S. S एक नोटेशन है जो लाप्लास ट्रांसफॉर्म में यूज करते हैं. एंड फॉर योर इंफॉर्मेशन, S इज गिवन एज सिग्मा प्लस J ओमेगा. This notation like ohm is referred as omega. Sigma is attenuation, omega is analog frequency, and S is the Laplace operator. All right. तो x axis पे real part of S लिखते, y axis पे लिखते imaginary part of S. अब देखो, what we have written, if closed loop poles are at LHP, left half plane. ये जो part है, this part which is at the left hand side, I will use another color. This part which is at the left hand side of this plane is called LHP. जो part right hand side में है इस plane के, मतलब ये वाला part, इसको बोलेंगे RHP, right half plane. तो simple rules याद रखना है related to pole zero positions. यहाँ पे जीरोस का तो यूज नहीं कर रहे हैं हम लोग, सिर्फ पोल से रिलेटेड डिस्कस कर रहे हैं. इफ क्लोज्ड लूप पोल्स आर एट LHS ऑफ S प्लेन, मतलब सब पोल्स, अगर इससे हम पोल्स निकालेंगे और पूरे पोल्स अगर लेफ्ट हैंड लेफ्ट हाफ प्लेन में है, मतलब लेफ्ट हैंड साइड में है ऑफ द S प्लेन, देन सिस्टम इज स्टेबल सिस्टम. अगर एक भी पोल राइट हैंड साइड में आता है, राइट हाफ प्लेन में आता है और राइट हैंड साइड में आता है, देन सिस्टम बिकम्स अनस्टेबल. बट टू चेक द स्टेबिलिटी देर आर अगेन डिफरेंट क्राइटेरिया. इससे अगर हम लोग कैलकुलेट करेंगे तो हो सकता है प्रैक्टिकली, थियोरेटिकली यू विल कंक्लूड द सिस्टम इज स्टेबल, बट प्रैक्टिकली सिस्टम विल बी अनस्टेबल. टू अवॉइड दिस देर आर डिफरेंट अदर टेक्निक्स अवेलेबल विच गिव यू एक्यूरेट मेजरमेंट ऑफ द स्टेबिलिटी ऑफ अ सिस्टम. वन ऑफ द टेक्निक्स इज हुर्विट्ज स्टेबिलिटी क्राइटेरिया. नेक्स्ट एंड इंपॉर्टेंट पार्ट, Hurwitz stability criteria.
actually we will be solving numericals related to this, numericals expected, but before that I would like to explain you what's the theory behind this. ये एक स्टेबिलिटी क्राइटेरिया है, जैसे मैंने बताया कि थ्योरेटिकली चेक करने के बाद सिस्टम पॉजिटिव स्टेबल आ सकता है और प्रैक्टिकली अनस्टेबल हो सकता है. तो अवॉइड ऑल सच कॉम्प्लिकेशन डिफरेंट स्टेबिलिटी क्राइटेरियाज आर अवेलेबल. वन ऑफ द स्टेबिलिटी क्राइटेरियाज इज हुरविट्ज स्टेबिलिटी क्राइटेरिया. क्या लिखा है हमने, कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन ऑफ nth ऑर्डर सिस्टम. ये एक कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन है, हम लोग न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे तो ज़्यादा क्लियर होगा. इसमें ए जीरो ए वन ए टू इसको बोलते हैं कोएफिशिएंट्स, s^n, s^n-1 ये पावर है s का. तो इससे एक डिटरमिनेंट तैयार करना है, दैट इज डिनोटेड बाय h एंड दिस डिटरमिनेंट इज कॉल्ड हुरविट्ज डिटरमिनेंट. ये तैयार कैसे करना है, देखो यहाँ पे ऑड नंबर्ड कोएफिशिएंट्स लिए मैंने, मतलब a1 a3 a5. एक्चुअली इक्वेशन ऐसा है a0 s^n, ये फर्स्ट कोएफिशिएंट है a0, सेकंड कोएफिशिएंट a1 है, फिर a2, फिर a3 a4 ऐसे. तो पहला जो रो है उसमें a1, a3, a5, सेकंड रो में a0, a2, a4, थर्ड रो में देखो सिर्फ ये दो रो यू नीड टू एंटर फ्रॉम द गिवन इक्वेशन. थर्ड रो इससे ही तैयार करना है, थर्ड रो में पहला रो कंसिडर करना है, इसमें जीरो लगाना है, फिर a1, a3, a5 एंड सो ऑन. फोर्थ रो इससे तैयार करना है, तो पहले एक जीरो लगाना है, फिर a0, a2, a4. फिफ्थ रो और भी चाहिए तो दो जीरो लगाने हैं, एंड कंसिडर दिस रो ओनली a1 a3 a4. और एक रो चाहिए इसके बाद सिक्स्थ रो, इसमें भी दो जीरो लगाने हैं, इसमें तो 0 0, a0 a2 एंड सो ऑन अप टू an. अब इससे ये तो जनरलाइज्ड डिटरमिनेंट हो गया, जैसे मैंने बताया हम लोग न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे तो कंसेप्ट ज़्यादा क्लियर होगा. इससे सब डिटरमिनेंट्स तैयार करना है. सब डिटरमिनेंट्स कैसे तैयार करना है, पहला सब डिटरमिनेंट दैट इज d1, it will be only a1. ये determinant का sign है, magnitude का नहीं है. It will consist of only a1. Second determinant d2, ये two rows और two columns का लेना है, मतलब ये लेना है a1, a3, a0, a2. देखो पहला determinant मैंने ये लिया, second determinant ये लेना है a1, a3, a0, a2. Third determinant d3, three rows three columns का, मतलब ये वाला लेना है, ये वाला. So it will be a1, a3, a5, a0, a2, a4, 0, a1, a3. और चाहिए डिटरमिनेंट d4, तो फोर रोज फोर कॉलम वाला, मतलब ये वाला यहाँ से, और एक्सटेंड करके ये ले लेंगे. लाइकवाइज विल यू गो ऑन फॉर्मिंग डिफरेंट सब डिटरमिनेंट्स. ये डिटरमिनेंट सॉल्व करेंगे, अगर सब डिटरमिनेंट्स का सॉल्व करने के बाद आंसर पॉजिटिव आ रहा है, देन सिस्टम इज स्टेबल. सो व्हाट वी हैव रिटन, सिस्टम इज स्टेबल इफ ऑल सब डिटरमिनेंट्स आर पॉजिटिव. लेट अस सॉल्व फ्यू न्यूमेरिकल्स सो दैट दिस कॉन्सेप्ट विल बी मोर क्लियर टू यू. द गिवन प्रॉब्लम इज डिटरमिन स्टेबिलिटी यूजिंग हुरविट्ज क्राइटेरिया. ये क्वेश्चन में क्लियरली मेंशन होगा, क्योंकि अलग अलग स्टेबिलिटी के मेथड्स है. प्रेजेंटली वी आर स्टडिंग हुरविट्ज स्टेबिलिटी क्राइटेरिया. ओके, और ये इक्वेशन दिया है. देखो ये बहुत सिंपल टेक्निक है, ध्यान से सुन लो. मैक्सिमम पावर इज 3, इसका मतलब है हुरविट्ज का जो डिटरमिनेंट हमें लिखना है उसमें तीन रोज होने चाहिए, तीन कॉलम्स होने चाहिए. बहुत सिंपल ट्रिक मैं बोल रहा हूँ आप लोगों को. मैक्सिमम पावर जितना है उतने रोज और उतने कॉलम्स. अब ये एच का इक्वेशन है, एच के लिए डिटरमिनेंट है, एच स्टैंड फॉर हुरविट्ज डिटरमिनेंट. अब इसमें वैल्यूज कैसे लिखने, जैसे मैंने बताया तीन रोज और तीन कॉलम चाहिए. पहला जो रो होगा वो हमेशा सेकंड टर्म से स्टार्ट करना, ऐसा याद रख लो. फॉरगेट अबाउट द नोटेशंस व्हाट आई हैव एक्सप्लेन्ड इन द थ्योरी पार्ट. वो इसलिए एक्सप्लेन किया है कि अगर थ्योरी क्वेश्चन आता है तो आपको क्या लिखना है, उसके लिए मैंने पहले का पार्ट एक्सप्लेन किया है. न्यूमेरिकल्स के लिए सिंपल ट्रिक्स याद रखना है, पहला टर्म स्किप करना है, दूसरे का कोएफिशिएंट लिखना है 8, उसके बाद अल्टरनेटिंग कोएफिशिएंट लिखना है. देखो पहला टर्म स्किप करना है, दूसरे का कोएफिशिएंट है 8, वो लिखना है, फिर अल्टरनेटिंग लिखते जाना है, मतलब 6 स्किप करना है, 4 लिखना है. लेकिन जैसे मैंने बताया मैक्सिमम पावर एस क्यूब है, तो 3 रोज और 3 कॉलम चाहिए, लेकिन दो ही वैल्यूज आ गए, जितने कम है उतने जीरोज लिखेंगे. अब नेक्स्ट रो के लिए देखो, हमने 8 से स्टार्ट किया था, मतलब दूसरे टर्म से. अब सेकंड रो के लिए यहाँ पे पहला टर्म कंसिडर करना है, पहले टर्म का कोएफिशिएंट है 9, फिर अल्टरनेट टर्म्स लिखने हैं, मतलब पहला कंसिडर किया ये स्किप करना है, फिर दूसरा कंसिडर करना है, इट इज 6,
फिर ये स्किप करना है और कंसिडर करना है क्योंकि हमें 3 by 3, 3 rows, 3 columns का डिटरमिनेंट चाहिए, लेकिन नहीं है इसलिए 0। अब और एक रो चाहिए। देखो मैंने कैसे बताई, सिर्फ पहले 2 रो यूनिट टू अरेंज, यूनिट टू राइट फ्रॉम द गिवन इक्वेशन, बाकी इससे ही तैयार करना है। अब मुझे और एक रो चाहिए तो पहला रो से ही तैयार करना है, एक 0 ऐड करना है एंड गो ऑन राइटिंग द कोएफिशिएंट सिक्वेंशियली, मतलब एक ये रो मैं कंसिडर कर रहा हूँ, एक 0 लिखा और 8, 4 इसके आगे लिखना नहीं है बिकॉज आई नीड अ डिटर्मिनेंट ऑफ साइज 3 rows and 3 columns। ये हो गया हुरविट्स डिटर्मिनेंट। अब इससे सब डिटर्मिनेंट्स तैयार करने हैं। पहला सब डिटर्मिनेंट है D1 = 8, इसका आंसर 8 ही है, पॉजिटिव है। D2 के लिए 2 rows 2 columns का मैट्रिक्स कंसिडर करना है, मतलब ये वाला मैट्रिक्स, ये वाला डिटर्मिनेंट कंसिडर करना है, नॉट मैट्रिक्स, ये डिटर्मिनेंट है 8, 4, 9, 6। आई होप यू आर अवेयर हाउ टू सॉल्व दिस डिटर्मिनेंट। कैसे सॉल्व करते हैं, जैसे देखो ये क्रॉस मल्टीप्लीकेशन लेना है, 8 × 6 − 9 × 4, सो दिस आंसर विल बी 12। फिर D3 मतलब 3 by 3 का डिटर्मिनेंट, मतलब ये पूरा डिटर्मिनेंट सॉल्व करना है, ये भी आप लोगों को पता होगा, स्टिल आई विल शो यू वन कैलकुलेशन। जैसे ये D3 मतलब ये पूरा डिटर्मिनेंट ऑफ द साइज 3 rows and 3 columns, ये कैसे सॉल्व करना है, ये 8 पहला एलिमेंट लिखा, दिस इंटू दिस माइनस दिस इंटू दिस, मतलब ब्रैकेट में लिखेंगे 6 × 4 − 0 × 8, दिस इंटू दिस माइनस 8 × 0, ये एक टर्म हो गया। सेकंड −4, इसके लिए माइनस साइन देना है हमेशा, मिडिल टर्म के लिए माइनस साइन देना है। फिर ये कॉलम और ये रो स्किप करना है, 9 × 4, ये मैं ऐसे लिखता हूँ 9 × 4 − 0 × 0, क्या क्या मैंने 9 × 4 − 0 × 0, क्योंकि ये जो वैल्यू कंसिडर कर रहे हैं उसका रो और कॉलम डिलीट करना है, वो कंसिडर नहीं करना है, और बीच में माइनस साइन देना है, इसलिए −4 लिखा। प्लस लास्ट एलिमेंट, ये भाई यहाँ पे 0 वैल्यू है, लास्ट एलिमेंट 0 है, 0 है, हमें पता है नेचुरली आंसर 0 आएगा, लेकिन मैं प्रोसीजर बोल रहा हूँ आपको, इसके लिए ये रो और ये कॉलम स्किप करना है, दिस इनटू दिस मतलब 9 × 8 − 0 × 6 0 × 6, दिस इज द वे हाउ टू सॉल्व द डिटर्मिनेंट। सो इफ यू सॉल्व दिस डिटर्मिनेंट, आंसर ऑफ D3 विल बी इक्वल्स टू 48। सो ऑल द सब डिटर्मिनेंट, अब ये कैसे पता चलेगा कि कितने सब डिटर्मिनेंट तक करना है, बहुत सिंपल है। एक बार आपने मैट्रिक्स तैयार किया, मैक्सिमम पावर 3 है, मतलब 3 rows 3 columns का मैट्रिक्स चाहिए, तो D1, D2, D3 तीन सब डिटर्मिनेंट्स आएंगे क्योंकि मैक्सिमम पावर 3 है, तो सब का आंसर पॉजिटिव आ रहा है, तो फाइनली ये लिखना है, सिंस ऑल सब डिटर्मिनेंट्स आर पॉजिटिव द गिवन सिस्टम इज स्टेबल। नेक्स्ट प्रॉब्लम, ये डायग्राम दिया है, द क्वेश्चन कैन बी लाइक दिस, फॉर द गिवन सिस्टम चेक द स्टेबिलिटी यूजिंग हुरविट्स स्टेबिलिटी क्राइटेरिया, दिस इज द गिवन डायग्राम। अब इस केस में क्या करना है, ये इक्वेशन याद रखना है, कैरेक्टरिस्टिक्स इक्वेशन इज गिवन बाय 1 + g(s) × h(s) = 0। हमें पता है यूजुअल नोटेशन, g(s) मतलब ये फॉरवर्ड ब्लॉक, तो ये जो ब्लॉक है दिस इज g(s), h(s) मतलब यहाँ पे ब्लॉक होता है जो फीडबैक ब्लॉक है, तो h(s) इज नॉट देयर, दैट मींस इट इज 1, क्योंकि डायरेक्ट कनेक्शन है। सो लेट अस जस्ट पुट द वैल्यू, सो 1 + 7 / s × s + 1 / s + 2 = 0, टेक द LCM तो ये आएगा s × s + 1 / s + 2 + 7 / s × s + 1 / s + 2 = 0। अब देखो ये टर्म, डिनोमिनेटर का टर्म, ये अगर मैं RHS को ट्रांसफर करूंगा तो 0 × ये वैल्यू आ जाएगी, मतलब 0 हो जाएगा, सो इक्वेशन विल बी s × s + 1 / s + 2 + 7 = 0। लेट अस सिंप्लीफाइड फर्दर, ये ऐसा लिखेंगे s² + s, मतलब s से यहाँ पे मल्टीप्लाई किया और दूसरे ब्रैकेट में आएगा s + 2 + 7 = 0, फिर से मल्टीप्लाई कर लो ये, तो s³ से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ मैं, प्लस 2, देखो 2s² से s को मल्टीप्लाई किया, s³ आ गया, s² से 2 को मल्टीप्लाई किया, 2s², फिर ये s से s को मल्टीप्लाई करो, प्लस s² + 2s + 7 = 0, सो इक्वेशन विल बी s³ + 3s² + 2s + 7 = 0।
this is the characteristic equation of given diagram. अब एक बार characteristics equation आ गया तो remaining procedure is simple. ऐसे सोचना है, अब ये दिया हुआ equation है like the previous sum, इसका maximum power 3 है because we have s cube term. तो 3 by 3 मतलब 3 rows और 3 columns का एक determinant तैयार करना है, that will be Hurwitz determinant. तो ये डिटरमिनेंट कैसा होगा, वी नो द रूल्स, अल्टरनेट वैल्यूज लिखते जाना है. तो ये कोएफिशिएंट पहले मैं लिखता हूं 3, उसके बाद ये 2 स्किप करना है, फिर 7, लेकिन हमें 3 एलिमेंट चाहिए इसलिए 0, फिर दूसरा वैल्यू लिखना है, मतलब ये पहला हो गया, पहले रो के लिए सेकंड कोएफिशिएंट कंसीडर करना है, दूसरे रो के लिए पहला कोएफिशिएंट मतलब s क्यूब का कोएफिशिएंट है 1, फिर अल्टरनेट ये स्किप करना है, अल्टरनेट 2 आएगा और एक चाहिए तो ये 0, फिर थर्ड रो चाहिए मुझे इसलिए 0 ऐड करना है और पहला रो एज इट इज लिखना है मतलब 3 7. दिस इज द मैट्रिक्स ऑफ साइज 3 रोज एंड 3 कॉलम्स व्हिच इज द हर्विट्स डिटरमिनेंट, सॉरी इट्स नॉट मैट्रिक्स. अब लाइक द प्रीवियस सम हमें सब डिटरमिनेंट्स तैयार करने हैं. पहला सब डिटरमिनेंट d1 इज इक्वल्स टू 3, हमेशा पहले सब डिटरमिनेंट में एक ही वैल्यू आएगा, d1 इज 3 इट इज पॉजिटिव. तो d2 सेकंड के लिए ये डिटरमिनेंट कंसीडर करना है, मतलब यू विल बी राइटिंग इट लाइक दिस 3 7 1 2. लेट अस सॉल्व दिस डिटरमिनेंट. ये सॉल्व करने के लिए क्रॉस मल्टीप्लिकेशन लेंगे, मतलब 3 × 2 = 6 माइनस 1 × 7 = 7. इसका आंसर आ गया -1. व्हाट्स द रूल, रूल ये है कि सब डिटरमिनेंट्स पॉजिटिव होने चाहिए. एक भी सब डिटरमिनेंट नेगेटिव आ गया तो वी विल नॉट प्रोसीड फर्दर, क्योंकि हमें पता है सब डिटरमिनेंट पॉजिटिव है तभी सिस्टम स्टेबल हो सकता है. सिंस वी हैव व्हाट d2 नेगेटिव एट दिस स्टेज इटसेल्फ वी विल कंक्लूड दैट गिवन सिस्टम इज अनस्टेबल. नाउ कंसीडर सम डिफरेंट न्यूमेरिकल, इसका पावर ज्यादा है कंपेयर टू अर्लियर न्यूमेरिकल्स. s रेज़ टू 4 प्लस 8s क्यूब प्लस 18s स्क्वायर प्लस 16s प्लस 5 इज इक्वल टू 0. क्वेश्चन रिमेंस सेम, चेक द स्टेबिलिटी यूजिंग हुर्विट्ज स्टेबिलिटी क्राइटेरिया. ये कैरेक्टरिस्टिक्स इक्वेशन दिया है, अब इससे डिटरमिनेंट तैयार करना है. देख लो मैक्सिमम पावर 4 है, मतलब 4 रोज और 4 कॉलम्स का डिटरमिनेंट तैयार करना है. रूल रिमेंस सेम, पहला रो तैयार करने के लिए सेकंड कोएफिशिएंट लेना है, दैट इज 8, फिर अल्टरनेट कोएफिशिएंट लेके जाओ ये स्किप करना है, फिर 16, फिर ये स्किप करना है, नेक्स्ट नहीं है कोई कोएफिशिएंट इसलिए 0 0 लिखेंगे. सेकंड रो के लिए पहला कोएफिशिएंट इसका 1, फिर अल्टरनेट लिखते जाना है, फिर 18, फिर 5 एंड और एक चाहिए इसलिए 0. अब और एक रो मुझे 4 रो चाहिए. थर्ड रो के लिए ये पहला रो कंसिडर करना है, इसमें 0 लगाना है, 0 8 16 0. फिर फोर्थ रो के लिए ये सेकंड कंसीडर करना है, यहाँ पे 0 ऐड करना है, 0 1 18 5. नाउ दिस इज द डिटरमिनेंट व्हिच इज हुर्विट्ज डिटरमिनेंट. अब इससे अलग अलग सब डिटरमिनेंट्स तैयार करना है. याद रखना है मैक्सिमम पावर 4 है इसलिए आई नीड टू हैव 4 सब डिटरमिनेंट्स. तो पहला सब डिटरमिनेंट d1 इज इक्वल टू पहला वैल्यू हमें पता है रूल 8, ये पॉजिटिव है, सो लेट अस प्रोसीड फर्दर. d2 के लिए 2 रोज और 2 कॉलम्स का ये डिटरमिनेंट ले लेंगे, 8 16 1 18. वी नो हाउ टू सॉल्व दिस डिटरमिनेंट, तो इसका आंसर आएगा मतलब 18 × 8 माइनस 16 × 1, इसका आंसर आएगा 128. अगेन इट इज पॉजिटिव सो लेट अस प्रोसीड फर्दर. d3 थर्ड डिटरमिनेंट, d3 का साइज 3 रोज और 3 कॉलम्स का चाहिए हमें, तो आई विल बी जनरेटिंग डिटरमिनेंट लाइक दिस 1 18 5 0 8 16. ये लिया मैंने 3 रोज और 3 कॉलम्स का, ये सॉल्व करेंगे. आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन द प्रोसीजर हाउ टू सॉल्व द डिटरमिनेंट ऑफ साइज 3 रोज एंड 3 कॉलम्स. इसका आंसर आएगा 1 7 2 8. ए भी पॉजिटिव है सो लेट अस कंटिन्यू फर्दर. अब मुझे t4 का चाहिए जिसमें 4 रोज और 4 कॉलम्स हो गए, सो इट इज द एंटायर डिटरमिनेंट दैट आई नीड टू सॉल्व 4 रोज और 4 कॉलम्स. अब ये सॉल्व कैसे करना है देखो, इसमें लाइक द अर्लियर मेथड थोड़ा सा अलग मेथड है. 8 पहले कंसीडर करना है, 8 आई एम सॉल्विंग दिस डिटरमिनेंट d4, मतलब ये पूरा जो इक्वेशन दिया h ये डिटरमिनेंट है 4 रोज और 4 कॉलम्स का, सो आई एम राइटिंग इट एज d4 इज इक्वल्स टू पहला वैल्यू 8,
फिर ब्रैकेट में एट कंसिडर किया हमने, तो ये कॉलम और ये रो स्किप करना है. राइट द रिमेनिंग एज डिटरमिनेंट 18 50 8 16 0 1 18 5. ये पहला टर्म के लिए होगा. दूसरा टर्म माइनस साइन देना है, -16. फिर क्या करना है, ये कॉलम और ये रो स्किप करना है, तो ये रो भी स्किप करना और ये कॉलम भी स्किप करना है. राइट डाउन द डिटरमिनेंट 150. देखो हमने ये कॉलम स्किप किया है और ये रो स्किप किया है. सो 150, फिर 0 16 0 0 16 0, फिर 0, ये स्किप करना है मुझे 18 5 18 5. अब जैसे ये याद रखना है, पहला 8 एज इट इज लिया, सेकंड में माइनस साइन लेना है, थर्ड में फिर से प्लस साइन लेना है और थर्ड वैल्यू 0, फिर से ये कॉलम और ये रो स्किप करना, लेकिन 0 है तो इसके लिए कोई भी अंदर वैल्यू आएगा तो मल्टीप्लीकेशन 0 के साथ होगा, आंसर विल बी 0. प्रोसीजर रिमेंस सेम. अगर दूसरा कोई वैल्यू होता है तो ये कॉलम और ये रो स्किप करते थे हम लोग और डायरेक्टली ये डिटरमिनेंट लिखते थे 1 18 0 0 8 0 0 1 5. प्रेजेंटली इसका आंसर 0 के साथ मल्टीप्लाई और इसलिए 0 आ रहा है. लास्ट माइनस 0 लिख रहे हैं. देखो अल्टरनेट प्लस माइनस ऐसे वैल्यूज लिख रहा हूं मैं, 18 माइनस 16, फिर प्लस 0 माइनस 0, ऐसे सेम लॉजिक. माइनस 0 मतलब ये रो और ये कॉलम कैंसिल हो जाएगा, जो डिटरमिनेंट बचता है वो 3 रोज और 3 कॉलम्स का, लेकिन ये 0 के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है तो यहाँ पे मैं कुछ नहीं लिखता हूँ, इसका आंसर 0 आएगा. If you solve this, अब देखो ये थोड़ा लेंदी कैलकुलेशन है, ये 3/3 का डिटरमिनेंट सॉल्व करना है इनटू 18 माइनस 16 इनटू दिस डिटरमिनेंट ऐसे. So if you solve this, answer will be 8640. तो सब डिटरमिनेंट्स का आंसर पॉजिटिव आ रहा है. So we will conclude that since all sub determinants are positive, the given system is a stable system according to Hurwitz stability criteria. So, dear students, that's it for today's session. So, thank you. Thanks a lot.